home. I want the banana. This green. Green apple. Okay. Good. Hi, Pandit Ji Om Shukla did a fabulous job at my daughter's barsa. We invited him over to do the puja for my daughter's naming ceremony. He came, he was very knowledgeable, he really brought a nice spirit to the room, and he was able to really pull the crowd together and make the barsa feel very intimate and beautiful. Also, what I liked about the puja was that Pandit Ji Om Shukla was able to explain the Hindu concepts to everyone in the room, understanding, you know, about the different deities and, you know, just the importance of Hinduism. So we thought that was a very good touch to the puja. Yeah. And it was a great ceremony. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Hi. We want to recommend Pandit Om Shukra Shastri. He's our pandit. We've had the good fortune of meeting Panditji through our family over 16 years ago. He presided over my nephew's wedding. He also... He did our wedding 10 years ago. He did our wedding 10 years ago. And then we've asked him on many occasions to do pujas for us, personal pujas and for our business. My wife opened a business a couple of years ago, and he did pujas for us for that business as well. And today we're here, and Panditji has been kind enough to do Lakshmi Puja for us today. It was a beautiful puja. We had a very good time. He's very reliable, very good, does a great job. We highly recommend him. We highly recommend him. He's on time, he's very accessible, and we also had the good fortune of asking him to do pujas and also astrology for us, and he was able to do that. So again, we recommend him wholeheartedly. Very on point. Thank you. Thank you. Pandit Om Shukla did a really nice job with the puja. It was short, it was succinct, and it was a really nice explanation of how Hinduism is interpreted by others, but how it should be interpreted. It was great for the kids to really understand more about Hinduism, and I think he was also very enthusiastic and passionate about it. So I think everyone really enjoyed it. For the first time, I think a puja was very, very enjoyable for everybody. It was a good job. We found out Mr. Om Shukla Shastri on Puja Yag website. He helped us with our puja for Gruha Pravesham. He not only helped us with puja, but he also explained us what is the meaning of all the slokas, which has been very helpful. We actually able to understand what is the meaning of all those slokas in Sanskrit. Thank you very much for coming and doing the puja for us. Thank you so much for coming over and doing the Vasti Puja and Guru Pravesham. We are very glad that Mr. Om Shukla Shastri has done it amazing, has done an amazing job. So I would like to definitely recommend him to anyone who is willing to do puja. Please do call him. Thank you. Thank you. पूजा बहुत ही अच्छी हुई. मतलब हम सबसे अच्छी बात कि आप हर एक मंत्र का हमें अर्थ समझा रहे थे तो वो बहुत ही अच्छा था. बहुत खुश हुए और मुझे लगता है पहली बार ही किसी पूजा में हम बोर नहीं हुए. हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि हम बहुत इन्वॉल्व थे. आप हमें अर्थ समझा रहे थे तो बहुत ही अच्छा था. थैंक यू सो मच. आप किताबी पूजा नहीं करवाते, आप उसको अच्छे से समझा कर करवाते हैं, तो उसका कुछ पोर्शन जो हमें समझ आता है हम अपनी लाइफ में उसे करने की कोशिश करते हैं, और फिर जब हम बार बार पूजा करवाते हैं तो हमें वो चीज़ रिमाइंड होती रहती है. तो वी ट्राई कि वो अच्छे से हम उसको अपनी लाइफ में यूज़ कर सकें जो हमने सीखा है. जी बहुत अच्छा, बहुत अच्छा. विद ओम शुक्ल शास्त्री जी आज पहली बार हमारे घर में आए. And puja that he performed was excellent, and I think every word that he said was understood. I think that's what is needed in the countries outside India,
because people do tend to forget how things are spoken, shlokas are spoken in Sanskrit, and they don't understand the meaning. But Shastri Ji has done a tremendously great job. Understand what the meaning of those slokas are and why we are performing this puja. So great work, Shastri Ji. Keep it up. Thank you. Thank you, Ji. Om. Namaste. हम पंडित ओम शास्त्री शुक्ला जी से मेरे ख्याल से अब 3 साल से पूजा करवा रहे हैं. साल में 1 से 2 बार ही कराते हैं. मुझे तो हमेशा बहुत ज़्यादा शांति का अनुभव होता है और मुझे बहुत अच्छा लगता है पूजा करा के पंडित जी से. मुझे हमेशा फलता है पंडित जी से. अब की बार हमने पहली बार सत्यनारायण की कथा कराई एंड पंडित जी ने उसका बहुत अच्छी तरह से मीनिंग समझाया. एक बेसिक कथा ही नहीं, मतलब कॉन्टेक्स्ट में डाल के बताया. बहुत अच्छा लगा. आई थिंक हम लोग यंग फैमिलीज के साथ स्ट्रेस होता है, क्या क्या होता है, बट कथा के बाद बहुत अच्छा लगता है. काम मिल सकता है, शांति मिलती है. सो बहुत अच्छी लगती है आपकी पूजा पंडित जी. बहुत बहुत धन्यवाद. इसलिए जब हमारे बच्चे पैदा हुए, उनके मुंडन और अभी हमारे घर की गृह प्रवेश, सब पूजाओं के लिए आपका ही ध्यान आता है मन में. और आप हर चीज़ सरलता से करते हैं और फिर उसका मतलब भी समझाते हैं. और फिर हम दोनों नॉर्थ और साउथ के हैं, फिर भी आप दोनों का मेल जोल करके सबको अच्छे से सिस्टमैटिकली करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं. तो वी आर वेरी हैप्पी. थैंक यू. थैंक यू. थैंक यू पंडित जी. हम बहुत सेटिस्फाइड हैं आपसे. हमें जो ज्ञान मिला है, हर चीज़ आपने जो समझा कर हमें बताई गई है. हम आज हमारा घर का एक नई न्यू गृह प्रवेश है और एक वो नई न्यू वो होती है, एक नई शुरुआत भी है, जिसमें आपने आकर हमें बहुत जो है खुश किया. हर चीज़ जो आपने बताई वो हमें बहुत समझ में आई और आपने बहुत ज्ञान से हमें बहुत खुश करके आज अपने हमारी पूजा की है. हम बहुत सेटिस्फाइड हैं आपसे और हम कहते हैं कि हम जो है ऐसे ज्ञानी पंडित के से अगर हमारी पूजा हुई है तो हम बहुत इस बात के आभारी हैं आपके कि आप आए हमारे घर और आपने इसको हमारे घर में पूजा की है. धन्यवाद आपका. आए हाँ, निकाल दो, साफ कर लो, साफ कर लो. जी धन्यवाद. ओम शुक्ला पंडित जी. हम आपसे मिले, बहुत ही अच्छा लगा. पूजा हुई, सब कुछ इसके बहाने मिलना हुआ आपसे और इतनी अच्छी बातें आपने बताई हमें और सब कुछ बहुत अच्छा रहा. बहुत अच्छी पूजा सब कुछ. तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद. पंडित जी ओम शुक्ला शास्त्री जी. आप हमारे यहाँ 4 साल से आ रहे हैं. हमें बड़ा आनंद आता है जिस तरह से आप पूजा कराते हैं, बड़ी शांति से, आराम से समझा के. इनफैक्ट मेरे बच्चों को भी समझा के तो हमें बड़ा आनंद आता है, हमें बड़ी शांति मिलती है. तो बहुत बहुत धन्यवाद. हाँ जी पंडित ओम शुक्ला जी, जब भी आप हमारे यहाँ आते हैं ऐसे लगता है कि मतलब इतनी आप आ गए, ऐसे लगता है शांति आ गई घर में. आप इतनी अच्छे से हमें सब पूजा वूजा कराते हैं, सारा मंत्र हमें समझाते हैं. पंडित जी आप हमारे इतने साल से आ रहे हैं, जो सबसे अच्छी चीज़ हमें लगती है, जो आप बड़े शांति से, बहुत कामली, आराम से और बहुत अच्छे से समझा के जो पूजा कराते हैं उसमें बड़ा आनंद आता है. सो बहुत बहुत शुक्रिया. पूरा घर का माहौल ही एकदम शांत हो गया. इतना ऐसा लगता है प्यार भरा माहौल हो गया जब भी आप पूजा करा के जाते हैं. इसलिए थैंक यू सो मच. पंडित जी ओम शुक्ला शास्त्री जी हमारे घर पधारे और हमारा गोद भराई और गृह शांति का पूजा बहुत अच्छे से संपन्न हुआ. हमें बहुत अच्छा लगा और घर पे इतने अच्छे से पूजा होने से हमें खुद को शांति होती है. तो पंडित जी ने बहुत अच्छे से सब कुछ करा और हमें बहुत अच्छा लगा. हम चाहते हैं कि आगे और फ्यूचर में भी कुछ भी हो तो पंडित जी को ये बुलाएं और इनका आशीर्वाद हमेशा हमारे साथ रहे. हम बस वही चाहते हैं. थैंक यू.
बहुत कुछ, बहुत सब कुछ अच्छे से हुआ। पंडित जी एकदम आपने सब बहुत डिटेल में कराया कोई, और एक्सप्लेन भी करा सब कुछ, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, नहीं तो सब लोग ऐसे पढ़ देते हैं और सब सुख शांति से हुआ। सबसे मतलब आप जिस तरह से मंत्रों का विचारण करते हैं ऐसे लगता है जैसे कि इंडिया हैज कम, सो बहुत अच्छा लगा एंड ऑब्वियसली आपकी ब्लेसिंग्स बनी रहे। हरे कृष्णा। हाँ तो आज पंडित जी ने पूजा कराई यहाँ पे, और आपने शायद दूसरी बार पंडित जी को बुलाया है, और बहुत ही अच्छा रहा आज का रिव्यू, आई मीन आज की पूजा, और सब कुछ बहुत अच्छे से कराया पंडित जी ने, कोई जल्दी नहीं, कोई शॉर्टकट नहीं, और काफ़ी अच्छा लगा हम सबको। पंडित शुक्ला जी का बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारी बेटी की पूजा में उन्होंने बहुत ही सिंपल, सरल और अच्छे तरीके से की पूजा, जिसमें हम सबको समझ में भी आया, और पूजा की प्रक्रिया और सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से हुई, और हम भगवान से भी आशीर्वाद लेते हैं कि हमारी बेटी के लिए सब कुछ अच्छा हो आगे। हम ये पूजा काफ़ी अच्छी लगी, पंडित जी को धन्यवाद कि वो आए और उन्होंने हमारे बेटे को आशीर्वाद दिया और अच्छी सरल पूजा कराई जो अच्छे से समझ में भी आई, और हम यही चाहेंगे कि पंडित जी हमें आशीर्वाद दें, हमारे बच्चे को आशीर्वाद दें, और सब कुशल मंगल हो। चलो बहुत अच्छा लगा पंडित जी आए, US में भी हमें अच्छी पूजा देखने को मिली, खूब अच्छा लगा, उनका आशीर्वाद बना रहे, सारे भगवान का आशीर्वाद बना रहे, और बहुत ही अच्छा लगा हमें, धन्यवाद। धन्यवाद पंडित जी, पंडित जी आए थे हमारे घर पे गृह शांति की और हवन हवन करवाने के लिए, बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छे से हमें सब सब समझ में आया कि क्या मतलब है क्या। तो आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के शुभ दिन पर धर्मवीर सिंह एवं मनोरमा सिंह जी के घर पे श्री सत्यनारायण भगवान की कथा का आयोजन हुआ, तो आइए हम स्वयं भक्तों से जानेंगे कि इनके विचार इस कथा के बारे में क्या हैं। हम इसलिए पूछना चाहते हैं ताकि हम अपने आप को, अपनी कथा को और भी इम्प्रूवमेंट कर सकें। सबसे पहले हम भक्तों के विचार जानते हैं कि भाई आजकल के युग में जो डिजिटल युग है उसमें लोग कैसे कैसे विचार हैं, उनकी अपनी समस्याएं क्या हैं, उसके बाद में हम इस कथा को इम्प्रूवमेंट करके लोगों को बताते हैं। तो हम आइए जिन भक्तों ने कथा यहाँ पर श्रवण की है उनसे हम उनके विचार जानना चाहते हैं कि उनके विचार इस कथा के बारे में क्या हैं, साथ में वो यदि कुछ इस कथा के एप्लीकेशन के बारे में और भी भक्तों को संदेश देना चाहते हों कि और भी जो हमारे दर्शक हैं वो इस कथा को अपने जीवन में कैसे अप्लाई कर सकते हैं, अगर उनके कुछ उनके अपने विचार हैं तो हम चाहते हैं कि वो भी सभी को अपना संदेश दें दो शब्दों में। हाँ पंडित जी ने आज हमारे यहाँ पे कथा कही सत्यनारायण जी की कथा, और मुझे पहली बार ऐसा महसूस हुआ कि बहुत ही डिटेल में इन्होंने समझाया मुझे। इसके पहले मैंने बहुत सारी कथाएं सुनी हैं, लेकिन आज पहली बार हर एक पार्ट का क्या मतलब होता है वो समझ में आया। तो मैं सत्यनारायण कथा बचपन सुनते आ रहा हूँ, मैं जहाँ बड़ा हुआ हूँ वहाँ हर महीने पूर्णिमा की रात को सत्यनारायण भवन की कथा होती थी, और मैं हरदम जाता था, हर हफ्ते हर महीने वहाँ जाता था और मैं सुनता था, मगर पहली बार मुझे इस कथा के पीछे का जो मर्म है, उसके पीछे का जो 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 मतलब है, और हर एक अध्याय के पीछे क्या जीवन की कौन सी सच्चाई छुपी हुई है, आज सही में पहली बार सुनने को मिला आपसे। इसके पहले मैंने इसकी ऐसी व्याख्या नहीं सुनी थी कभी। इसके पहले हम इसको जस्ट एक सत्यनारायण भगवान की कथा के रूप में मानते थे, जो कि एक जस्ट कहानी थी जो हम रोज हर महीने सुनते थे और उसके बाद भूल जाते थे, मगर ये जीवन में कैसे रिलेटेड है, हाउ इट्स लाइक व्हाट इज द रिलेशनशिप एवरी चैप्टर ऑफ स्टोरी विद द वे ऑफ द लाइफ और द लाइफ वी लाइक स्पेंड, दैट्स द फर्स्ट टाइम आई हर्ड इट एक्चुअली, थैंक यू फॉर दैट। कथा में बहुत आनंद आया आज। तो पंडित जी मैंने मीमांसा के साथ कथाएं सुनी हैं पहले,
लेकिन जितना आसान तरीके से आपने इतनी गूढ़ बात जो है इसमें कह दी, सबको बता दी, जो कि आसानी से सभी को समझ में आ जाए, वैसा मैंने जो है आज से पहले किसी कथा में नहीं सुना। दूसरी कथाएं में दूसरे पंडितों ने भी उस तरह का सुनाया कि इसका मतलब क्या है, कारण क्या है, लेकिन आपने जो बहुत ही सिंपल तरीके से छोटे छोटे से उदाहरण लेकर बताया वो बहुत ही सुंदर, बहुत आनंद आया। मैंने भी पहले कथा सुनी है, लेकिन इस कथा को मैंने कथा की तरह या चैप्टर वाइज ही सुना है, जहाँ भी सुना है। पर आज जिस तरीके से पंडित जी ने सुनाई कथा और उनके जो कैरेक्टर्स थे उनका हमारी लाइफ में क्या इम्पोर्टेंस होता है और उसे इस कथा का क्या इम्पोर्टेंस है हमारे लीजन में प्लस आने वाली जनरेशन्स के लिए, वो जिस तरीके से समझाया, इसका रिलेवेंस हमारी लाइफ में क्या होता है, इसके करने से हमें क्या प्राप्ति होती है और हमें इसे अपने जीवन में किस तरीके से पालन करना चाहिए, वो काफ़ी अलग तरीके से, बड़े ही अद्भुत तरीके से आपने हमें बताया। बहुत ही सरल था, लेकिन हम शायद से उस कथा को कथा की तरह ही सुनते थे आज तक, बट ये कुछ नया है जिसे हमें शायद से अपने जीवन में पालन करना चाहिए। थैंक यू वेरी मच। आई थिंक यहाँ नहीं होता तो शायद ये सब पता नहीं चलता। मैं अभी तक यही ढूंढ रहा था कि हमेशा सत्यनारायण स्वामी की कथा में कथा क्या है। हमेशा ये होता था कि कथा, अब कथा सुनिए, कथा सुनिए, उस कथा में भी यही कि कथा सुनिए, बट यही नहीं पता चलता था कि कथा क्या है। तो आज ऐसा लग रहा था कि ब्राह्मण भी मैं ही हूँ और वो सत्यानंद भी मैं ही हूँ, लीलावती भी मैं ही हूँ, हर चीज़ मुझे ऐसा लग रहा था मैं ही वही हूँ, तो वो राजा भी मैं ही हूँ, तो ऐसा लग रहा था कि बस सब कुछ मैं ही हूँ। तो उसको मैं रिलेट कर रहा था कि हाँ हाँ, ये कहाँ कहाँ मैं ये सब चीज़ें कर चुका हूँ, तो बस यही पता चला कि हाँ, कि लाइफ को, मतलब कथा नहीं है, मतलब लाइफ एक लाइफ है, उसको कैसे हमें जीना चाहिए, जैसा पंडित जी ने बताया। पंडित जी, मेरी बेटी हर पूर्णिमा को सत्यनारायण भगवान का व्रत करती है, पूजा करती है, कथा पढ़ती है, लेकिन मेरे ख्याल से, और मैं भी बैठता हूँ कभी कभी उसके साथ, हमेशा नहीं, लेकिन इस बार मेरे ख्याल से मैं थोड़ा ज़्यादा ध्यान से उसके साथ बैठकर उसे समझाऊंगा, तो वो एक अच्छी बात है। शायद मैं भी यही कोशिश करूंगा, जब भी कथा सुनूं तो दूसरों को भी ये चीज़ बता सकूं, क्योंकि मतलब इंडिया में ही इस कथा हम लोग ज़्यादातर सुनते हैं, वहाँ पे कोई भी पंडित जी नहीं बताते हैं, तो मतलब वहाँ पे मैं खुद बता सकूं कि इस चीज़ का क्या मीनिंग है, ताकि लोगों को लगे, पता चले लोगों को। अभी सबने कहा भाषा बहुत सरल थी, सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि आप जो मैसेज देना चाह रहे हैं वो ऑडियंस को पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है। अगर आप संस्कृत में श्लोक पढ़ के कहानी खत्म कर लें, कथा खत्म कर लें, तो हम लोग बस प्रसाद ग्रहण करके चले जाएंगे। तो ये सबसे अच्छा था कि भाषा बहुत सरल थी और मैसेज कन्वे हो रहा था स्टोरी के दौरान, बहुत सारे पात्र को रियल लाइफ में इंटीग्रेट करके हमें समझाया कि मतलब कहानी नहीं है ये, कुछ भी अगर कहानी बता रहे हैं तो वो रियल लाइफ में कैसे है, सच बोल रहा है तो उसके पीछे क्या है, अगर कोई जेल जा रहा है तो वो जेल क्या है, तो ये सब बहुत कन्वेइंग मैसेज था जिसको आप इजीली समझ सकते हैं एंड यू कैन रिलेट इट। तो ये बहुत अच्छा था ये भाषा, और जो सरल है और बीच में प्लस आपका जो थोड़ा बहुत हंसाने का अंदाज है ताकि ऑडियंस इंगेज रहे, वो भी बहुत अच्छा था। तो इट वॉज नाइस स्टोरी टेलिंग, मतलब एक कथाकार जो होते हैं, जो लाइक जब कथा बांचते हैं, स्टोरी टेलर जो होते हैं, आपके अंदर वो कुट-कुट के भरा हुआ है, ये जस्ट एक पूजा करवाना ही नहीं, एक जो साथ में जो श्रोता जो हैं और जो यजमान जो भी मतलब पूजा करवा रहे हैं, उनको उसका मर्म जो अगर समझने की कोशिश होती है, जो मर्म समझाने की कोशिश होती है कि उसके पीछे जो हम कर रहे हैं उसके पीछे क्या अर्थ है, क्यों कर रहे हैं। अगर हमने ऐसे मान लिया कि हम चाहते थे कि सत्यकारी पूजा करवाएं, सही में मुझे भी नहीं पता था कि मैं क्यों करवाना चाहता, जस्ट हम जानते हैं कि हाँ, एक घर में एक पूजा होनी चाहिए और एक तरह से शांति होती है उससे, बट मुझे नहीं पता था कि हम लोग करवा रहे हैं, तो लाइक उसका मेरे जीवन पे, मेरे घर पे, मेरे परिवार पे, मेरे दोस्तों पे, मेरे संगे वाले पे क्या असर पड़ता है, क्यों पड़ता है। ताकि बहुत अच्छा लगा कि एक है ऐसे आप जैसे कथाकार जो कि चीज़ों को रिलेट कर सकते हैं, उस कथा को लाइक जीवन में किसके साथ कहाँ जुड़ा हुआ है उसको एक साथ रिलेट करके बता सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं। सो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और ये हमारी खुशकिस्मत ही था कि लाइक आप हमारे यहाँ आए और आपने ऐसे हमको समझाया। धन्यवाद।
थैंक यू एवरीवन। पंडित ओम शुक्ला शास्त्री जी, आप पहले बार हमारे घर आए और आपने जो सत्यनारायण की कथा हमको सुनाई वो बहुत ही अलग तरीके से सुनाई। आज तक हम इतने सालों से कथा सुनते आए, बच्चे पढ़ते आए पढ़ने, लेकिन आपने उसको बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया, एक एक पन्ना एक्सप्लेन किया। कभी सुनते समझ नहीं आता, सुनते लीलावती कलावती नाम सुनते आए, लेकिन क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, वो आई थिंक ये पहले बार मेरे को फील हुआ। आई डोंट नो अबाउट अदर्स, लेकिन आई अंडरस्टूड इट लिटिल डीप डाउन इनटू इट। थैंक यू। कथा सुन के बहुत आनंद आ गया पंडित शास्त्री जी से, धन्यवाद। बहुत आनंद हुआ, अलग किस्म की पूजा कर दी आपने। हमेशा हम लोग को लकड़ी वाला का इसका उसका सुनते आया, आपने उसको एक्सपोज कर दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। फैमिली, वी हैव बीन हैविंग ए वेरी लर्नेड with such a pandit, such a learned preacher, but he is really a scholar. While carrying out the traditional ceremony, what we enjoy is he doesn't only live with the shlokas of Sanskrit, he tries to give you in a small casket the net ideas and the purpose of this puja. And I can tell you, we enjoy it at that time and many, many times when we are alone and are in trouble or pain, that sort of course teaching that he explained help you, give you comfort and give the sense of companion that you are not alone this world, you are not alone suffering, there are so much you can do. It is not only those shloka, but they touch you inside and help you to live a more peaceful, satisfying life and give you an opportunity to think about our neighbors, brothers, sisters, community at large. And we have come to this country as immigrants and we have an opportunity to be able to spread our culture and our local brethren, they get so much impressed that they join and are surprised that India in their own perception few years earlier was a country of snakes and cows and all sorts of pandits and jugglers and charmers. They are surprised that we have so much wealth of culture and spiritual achievement and dedication to our religion, not only to do a puja, but inculcate in your living life and community, attracted many friends and neighborhood and created a lot of aura against
are in favor of Indians, that they are very spiritual, God-fearing, and helping people, and respect the view of others, and try to help the community in whichever they can, by money, by effort, by help. And we pray that our future generations are able to leave a very good impression, and we are blessed that we hope that we will be the forerunner of a future society, community, and people who are God-fearing and have a spirit of helping each other, and particularly do something for the downtrodden. May God bless you, and such pundits, such a learned preacher should be encouraged to spread the view and also make people, attract people to our philosophy, our way of life, so that we don't feel downtrodden, but proud and head up, and feel great when we go that we have left something memorable to help our community in this country. Thank you, Pandit. Thank you. हम लोगों को सब बच्चों को ये बच्चे जो छोटे हैं हमारे अब ग्रैंड चिल्ड्रन ग्रेट ग्रैंड चिल्ड्रन भी हैं यहीं पर वो सब सुनते हैं तो उनके ऊपर ये असर पड़ता है कि संसार में खाना पीना ये वो खाली यही नहीं है सब बड़ों का आशीर्वाद चाहिए कम्युनिटी सर्विस चाहिए और उसके लिए आप सब शिक्षा देते हैं सो धन्यवाद शुक्रिया हरिओम